4044 एम्पलीफायर में नो साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है। देखते हैं इसे रिपेयर करके। चेक किया है, फिर भी नो साउंड आ रहा है। इसी आईसी चेंज करनी पड़ेगी। पहले आईसी निकाल लेते हैं, उसके बाद में फिर नहीं तो टच करने पर साउंड आता हल्का, तब भी टच करने पर कोई साउंड नहीं आ रहा। ये है न्यू आईसी 4440। पहले आईसी निकाल लिए, दूसरी हम न्यू लगा रहे हैं। अच्छी तरीके से सेट करने के बाद में रांगा पेस्ट लगाएंगे। हमारे सामने है वो हमारे जाते हमारे 50 हमारे सुन इसके पलटी कर दो 9 पैसा हम दे देते 500।